नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पुलकित और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल द लाइटनिंग स्पीड में। और आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए स्कोडा कुशाक का रिव्यू। तो ये रिव्यू उन लोगों के लिए है जो कि एक नई कॉम्पैक्ट एसयूवी प्लान कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं कि उनके लिए कुशाक एक बेटर ऑप्शन हो सकता है, नहीं हो सकता है। आपके मन में काफ़ी सवाल होंगे इसको लेके कि स्कोडा ने अपनी क्वालिटी डाउनग्रेड कर दी है, क्या EPC जैसे इशू अभी भी कुशाक में आ रहे हैं, वो क्या होगा जब हम इसको 1 साल या 15,000 किलोमीटर के बाद गाड़ी की कंडीशन क्या रहेगी, कैसे इसकी परफॉर्मेंस रहेगी, क्या इसकी मटेरियल क्वालिटीज़ रहेगी, इसके क्या क्या मेरिट्स हैं, क्या क्या डीमेरिट्स हैं, ये सारे डाउट्स आपके आज मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। तो बने रहे मेरे साथ, लेट्स मूव। तो सबसे पहले हमको जो चीज़ देखने को मिलती है वो है दिस इज ह्यूज 1.5 लीटर टर्बोचार्ज इंजन विद 150 हॉर्स पावर एंड 250 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क। बहुत ही शानदार और ब्रिलियंट पावर फिगर्स है। एक कॉम्पैक्ट एसयूवी में किसी भी कंपटीशन में इस तरह के पावर फिगर्स आपको देखने को नहीं मिलते हैं। मतलब कि जो आपका ड्राइव एक्सपीरियंस है वो बहुत ही फिनोमिनल होने वाला है। तो सबसे पहले हमको देखने को मिलता है कि यहाँ पर स्कोडा ने कॉस्ट कटिंग करी है, यहाँ पर कोई इंसुलेशन नहीं है। बट अच्छी बात ये है कि ये नाउ जो अभी इंजन्स आ रहे हैं वो काफ़ी साइलेंट है, काफ़ी रिफाइंड है, तो आपको इतनी आवाज़ और इतनी जो इंजन की वॉइस है वो कैबिन के अंदर फील नहीं होगी। इवन गाड़ी जब ऑन रहेगी, स्टार्ट रहेगी, तब भी आपको इंजन इतनी खास महसूस नहीं होगी। बहुत ही साइलेंट इंजन है ये वाला, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इंजन है। तो आइए हम चलते हैं इसके वॉक अराउंड पे। तो जी हाँ, सबसे पहले जो हमको चीज़ देखने को मिलती है वो है ये स्टिल इट्स ए हैवी बोनेट, और हमको फील होता है कि हम एक स्टर्डी गाड़ी, एक मजबूत और टफ गाड़ी हम यूज़ कर रहे हैं। तो स्कोडा ने जो अपनी बिल्ड क्वालिटी है एक्सटीरियर में एटलीस्ट, तो वो कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। तो गाड़ी के फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। हमको मिलती है स्कोडा की ये सिग्नेचर ग्रिल, जो कि स्कोडा की कुशाक से लेके स्कोडा कॉर्डियक में सभी में है। तो ये अच्छी बात है, एक सिमिलर सी सिमेट्री और पैटर्न दिखता है स्कोडा की हर गाड़ी में अपन को कि एक ये ग्रिल है वो, और ये ग्रिल सिम्बलाइज़ करती है कि एक स्कोडा की कार है। तो हमको मिलती है प्रोजेक्टर हेडलैम्प सेटअप वाली लाइट विथ LED ये ट्रीटमेंट, और यहाँ पर हमको मिलता है फॉग लैम्प। इनका विजन बड़ा कमाल का है, नाइट विजन बहुत ही बढ़िया है, आपको रोड व्यू बहुत ही अच्छा दिखता है गाड़ी में। तो बड़ी नाइसली इनको टच दे रखा है, लगता है कि मस्कुलर कार जा रही है। गाड़ी के साइड प्रोफाइल में आपको देखने को मिलते हैं 17 इंचेस अलॉय व्हील, जो कि बड़े खूबसूरत लगते हैं गाड़ी के डिज़ाइन के साथ में। हमको एक स्कोडा की स्मार्ट सी बैजिंग मिलती है, जो कि प्रीवियस स्कोडा की गाड़ियों में नहीं आया करती थी। LED इंडिकेटर्स हमको मिलते हैं ORM में इंटीग्रेटेड हुए। क्रोम बेल्ट लाइनिंग है जो कि गाड़ी की खूबसूरती को और बढ़ा देती है। आपको सारी हैंडल पे क्रोम ट्रीटमेंट मिला हुआ है, जो कि एक नाइस टच है स्कोडा की तरफ से। तो पूरी गाड़ी की साइड प्रोफाइल बहुत ही सुंदर और बढ़िया दिखती है। और गाड़ी के पीछे आते हैं तो सबसे पहले हमको देखने को मिलती है स्कोडा की एक बिग ब्रांडिंग इन कुशाक की यहाँ पर बैजिंग है। टॉप मॉडल के अंदर आपको ये क्रोम ट्रीटमेंट देखने को मिलता है। पीछे से गाड़ी का लुक कुछ इस तरह आपको देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हम ओपन करते हैं इसका बूट। तो बहुत ही एक नाइस और डीप बूट है। सबसे अच्छी बात है इस बूट की कि ये ज़्यादा फ्लैट ना होके ये थोड़ा एक डीप बूट है, तो आप बड़े बड़े लगेज इजीली रख सकते हैं इसको वर्टिकल शेप में। तो इस तरह होगा कि जितनी आप वर्टिकल शेप में चीज़ों को रखेंगे तो आपकी चीज़ें और आपके सामान बहुत ही बढ़िया से आप इसमें अरेंज कर सकते हैं और आपको ज़्यादा स्पेस यूटिलाइजेशन मिलता है। साथ ही साथ जो आपकी जो सीट्स है ये आपको 60-40 में आप स्प्लिट कर सकते हैं। तो ये आप अगर 2 जने जा रहे हैं और आपके पास ज़्यादा लगेज है तो एक अच्छा टच है, आप गाड़ी में मल्टीपल या ज़्यादा लगेज आप इसमें रख सकते हैं। देन आपको स्कोडा एक स्मार्ट सा क्लेवर सा टच दे रखा है कि बहुत बार होती है कि कुछ वुमेंस की हाइट छोटी होती है या फिर किसी की हाइट इतनी बड़ी नहीं होती कि वो पूरे हुड के हाथ ऊपर से लेके जो है बूट को बंद कर सकें। तो ये एक नाइस टच है, सिर्फ हमको यहाँ से पकड़ना पड़ता है, देन आप इसको पुश करके इजीली बंद कर सकते हैं। तो स्कोडा की तरफ से बड़ा ही नाइस टच है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम गाड़ी के इंटीरियर्स में चलते हैं और हम देखते हैं कि गाड़ी किस तरह परफॉर्म करती है। तो सबसे पहली चीज़ जो आप देख सकते हैं, गाड़ी ऑलमोस्ट 17,300 किलोमीटर चल चुकी है और अभी गाड़ी का केवल इग्निशन ऑन है। तो आप मत जाइएगा कि EPC इशू आ रहा है, नहीं EPC इशू नहीं आ रहा, अभी सिर्फ गाड़ी का इग्निशन ऑन है। तो आप सारे ही सेफ्टी जो इंडिकेटर्स है आपको शो होते हैं इसके अंदर। सो व्हाट अबाउट द डोर्स। तो डोर्स में के पैनल्स में जो लोग कंप्लेन कर रहे थे कि बड़ी बेकार प्लास्टिक क्वालिटी दे रखी है या फिर आपको तो मार्क नहीं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, अच्छा प्लास्टिक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसी। स्टिल यू कैन फील द सेम थर्ड। एक बार फिर से करते हैं, बहुत ही अच्छा थर्ड आपको देखने को मिलता है कि गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी अभी भी अच्छी है। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जो स्कोडा को इम्प्रूव करनी चाहिए, लाइक ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारी फिटिंग्स है जो आपको देखने को मिलती है।
तो ये सारी जो फिटिंग्स है ये थोड़ी सी लगता है कि यहाँ पर कॉस्ट कटिंग करी गई है, थोड़ी सी और बेहतर हो सकती थी। यहाँ पर एक ग्लास होल्डर की जगह हो सकती थी, बट यहाँ पर कुछ नहीं दिया गया है। देन इधर यहाँ पर कोई मिरर देखने को नहीं मिलता है। इधर जो है एक मिरर है। गाड़ी के अंदर आपको देखने को मिलता है एक 10 इंच का टच स्क्रीन, जो कि अब चेंज हो चुका है। अब नई वाली कुशाक्स में 8 इंच का टच स्क्रीन आता है, बट वो भी बहुत ही बेहतर टच स्क्रीन है, किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम चला के देखते हैं गाड़ी को, देखते हैं कि ये 17,000 किलोमीटर के बाद में कैसा परफॉर्म करती है, क्या हमको इसकी सस्पेंशन क्वालिटी मिलती है, क्या पावर, क्या पिकअप रहता है इसका स्टिल 17,000 किलोमीटर बाद। तो लेट्स मूव। तो गाड़ी हमने स्टार्ट कर ली है और गाड़ी में बहुत ही आपको अच्छा इंसुलेशन मिला हुआ है। कैबिन इंसुलेशन बहुत ही अच्छा है गाड़ी का। इंजन नॉइस नहीं आ रही है, नहीं आपको बाहर की ट्रैफिक की नॉइस इतनी आ रही है। तो हम स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। तो अगर हम गाड़ी की इनिशियल पिकअप की बात करें, ओह माय गॉड, 150 हॉर्स पावर आपको देखते से ही मिलता है कितना अच्छा हॉर्स पावर है इस गाड़ी में। तो एक थ्रिल मिलता है, एक बहुत ही शानदार ड्राइविंग एक्सपीरियंस मिलता है आपको गाड़ी का। जो गाड़ी जिस तरह से उड़ती है, आपको कहीं भी पावर लैग देखने को नहीं मिलता है। और ये गाड़ी ऑलमोस्ट 17,000 किलोमीटर क्लॉक कर चुकी है, तो फिर भी इसकी परफॉर्मेंस जो है वो उसी तरह है जैसे एक नई गाड़ी में हमको देखने को मिलती है। डेफिनेटली 1.5 लीटर इंजन है, तो आपको एक पावर की इसमें एक हेल्प मिलती है कि 8 मिलता है 1.0 के मुकाबले। बट ये क्योंकि ये मेरा फेवरेट इंजन है, मेरा पर्सनल फेवरेट इंजन है 1.5। और जितनी भी कॉम्पैक्ट एसयूवी में कंपेयर मैंने अभी तक किया है, मैंने चलाई है, उसमें मुझे सबसे बेहतरीन इंजन ये लगा है। तो इंजन के लिए मैं इसको 5/5 दूंगा। इंजन के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम बात करते हैं इसकी हैंडलिंग की, तो गाड़ी बहुत ही अच्छी तरह शार्प कॉर्नर्स जो है वो हैंडल करती है। आपको नहीं लगता है बिल्कुल भी कि आप एक अनस्टेबल गाड़ी चला रहे हैं। आपको बहुत ही अच्छा ट्रैक्शन मिलता है गाड़ी में। गाड़ी रोड्स के एकदम चिपक के चलती है। उसके बाद में राइट नाउ में अगर आप देखते हैं तो वो है टॉर्क की बात मैं करता हूँ। जो टॉर्क है इसका 250 Nm का, वो आपको केवल 1750 RPM से मिलना चालू हो जाता है। तो उसकी हेल्प से हम बहुत ही लो गियर्स में इसको या बहुत ही हाई गियर्स में हम उसको डिफरेंट काइंड ऑफ स्पीड्स पे चला सकते हैं और गाड़ी आपकी बिल्कुल जर्क नहीं खाएगी या बिल्कुल बंद होने जैसी कंडीशन में नहीं आ जाएगी। ये गाड़ी की अगर मैं सस्पेंशन की बात करता हूँ तो सस्पेंशन बहुत ही अच्छे हैं। छोटे मोटे जो पॉटहोल्स है, जो बम्प्स है, वो इजीली सोक कर लेते हैं और हमको कैबिन तक इतने जो जर्क्स है वो फील नहीं होते हैं। हाँ, हालांकि आपको कुछ चीज़ें हैं, जैसे कोई डीप खड्डा होता है तो आपको फील होगा, बिकॉज नेचुरली वो फील होना है कि एसयूवी है और इसके जो सस्पेंशन सेटअप है वो उसी तरह से हैं। बट इसके सस्पेंशन की बहुत ही अच्छी बात ये है कि इसके अंदर स्टेबलाइजर रॉड लगी हुई है। तो स्टेबलाइजर रॉड की मदद से क्या होता है कि हम चाहे किसी भी तरह की रफ रोड भी क्यों ना हो या फिर बिल्कुल जिसको हम कहते हैं कच्ची सड़क क्यों ना हो, तो वो हम इजीली उस पर गाड़ी को ड्राइव कर सकते हैं और इतना हमको वो जो है दिक्कत नहीं आएगी वहाँ पर चलाने में। तो बाकी सब कुछ ठीक ठाक है। गाड़ी की स्टीयरिंग से लेके गाड़ी में किसी भी तरह की कोई क्रैकलिंग नॉइज़ नहीं है। पहले कस्टमर्स काफ़ी कंप्लेन करते थे कि जो शुरू के लॉट्स में गाड़ी आई थी उनके अंदर एक स्क्रीचिंग नॉइज़ थी, एक बिडिंग नॉइज़ थी, एक बिडिंग इशू था। वो कंपनी ने सॉल्व कर दिया, जो कि बहुत ही अच्छी बात मैं मानता हूँ कि स्कॉडा ने वो जो इशू था वो बहुत ही कम टाइम पे सॉल्व कर दिया। दूसरी हम बात करते हैं ईपीसी इशू की। ये सबसे बड़ा सवाल जो है लोगों के मन में अभी तक भी है, क्या ईपीसी इशू गाड़ी में अभी भी आ रहा है? क्या नई वाली गाड़ियाँ जो कुशाक आ रही है वो अभी भी ईपीसी फेस कर रही है या फिर पुरानी गाड़ियों में अभी भी ईपीसी का इशू आ रहा है? तो जी नहीं, बिल्कुल ऐसा कोई भी ईपीसी का इशू अभी तक, जब से कंपनी ने जो इसके फ्यूल पंप्स चेंज करे थे, जो इनका फ्री कैंपेन था कंपनी का, कुशाक का, कंपनी ने अपनी ऑफिशियल डीलरशिप्स पे कस्टमर्स को बुला के और उनके फ्यूल पंप्स बहुत ही कम समय में चेंज किए हैं। वो एक रिमार्केबल है कि बहुत ही इतनी छोटी से समय में कंपनी ने इतनी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दिया। तो अभी जब से जनवरी लॉट्स की जो गाड़ियाँ आ रही हैं उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इवन जिन गाड़ियों में फ्यूल पंप रिप्लेस हुआ है, जैसे इसमें भी फ्यूल पंप रिप्लेस हुआ था, तो अभी तक ईपीसी का ऐसा कोई भी इशू देखने को नहीं मिला है। 17,000 किलोमीटर कर लिए हैं गाड़ी की। अगर हम फ्यूल इकोनॉमी की बात करते हैं तो गाड़ी एक आपको ठीक ठाक सा फ्यूल इकोनॉमी दे देती है, बिकॉज ये इतनी हाई पावर्ड गाड़ी है। बट फिर भी जो इसकी टेक्नोलॉजी है वो की है, ये वेरिएबल सिलेंडर टेक्नोलॉजी दे रखी है। वो क्या होता है, 1.5 इंजन जो है इनका, इसके अंदर 4 सिलेंडर्स आते हैं। तो ज़रूरत पड़ने पर जब गाड़ी ज़्यादा हैवी लोड पे नहीं होती है, जब गाड़ी क्रूजिंग मोड पे होती है, तो उसके 2 सिलेंडर ऑटोमेटिकली टेम्परेरीली ऑफ हो जाते हैं, जिसके चलते क्या रहता है कि आपको फ्यूल एफिशिएंसी है वो बहुत ही अच्छी निकल के आती है। और जब भी आपको ज़रूरत पड़ती है तो आपको जस्ट एक एक्सीलेटर पे क्लिक करना है और गाड़ी जो है ऑटोमेटिकली अपने हाई पावर बैंड की तरफ मूव ऑन हो जाती है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। कि ये सेम टाइम अगर आपको एक बेटर फ्यूल एफिशिएंसी चाहिए
तो आपको गाड़ी को क्रूजिंग मोड पे चलाना है। ऑलमोस्ट 80 to 100 की स्पीड पे अगर आप क्रूज करते हैं तो जो उसका प्रैक्टिकल माइलेज निकल के आता है, जो कि मैंने जितनी भी गाड़ी ड्राइव करी है अभी तक, तो उसके अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट गाड़ी जो है वो 18 का माइलेज मुझे ईजिली दे रही है, जबकि मैंने काफ़ी टाइम उसको 120 पे भी ये गाड़ी को चलाया है। और जब भी, क्योंकि बिकॉज मैं भी एक ड्राइवर एंथुसियास्ट हूँ और मुझे अच्छा लगता है हाई पावर्स की गाड़ी चलाना, तो जब भी मुझे एक हाईवे मिलता है, एक लंबा चौड़ा हाईवे मिलता है, तो मैं गाड़ी को स्ट्रेच करता हूँ। तो उस सिनेरियो में जो है गाड़ी 15 का माइलेज दे देती है, तो जो कि मुझे एक अच्छा फिगर लगता है, नाइस फिगर। 150 हॉर्स पावर की गाड़ी के लिए एक बहुत ही अच्छा फिगर है। ये अच्छा टॉर्क आपको मिलता है इस गाड़ी में, तो ये बहुत ही प्लस पॉइंट है गाड़ी के लिए। अब हम मूव ऑन करते हैं कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की तरफ। नेगेटिव पॉइंट्स में देखता हूँ तो कुछ ना कुछ जो इसकी फिटिंग्स है, जो इसमें हार्ड प्लास्टिक यूज़ किया है कंपनी ने, वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ है एक स्कॉडा की क्वालिटी को लेके। ये कुछ प्लास्टिक और बेहतर हो सकता था, कुछ चीज़ें इसमें और बेहतर होती थी। थोड़ा सा आपको एक एम्प्टीनेस सी लगती है कैबिन में, बट ऑल इन ऑल ठीक है, ऐसे कोई खास दिक्कत नहीं है। गाड़ी में आप अच्छा एक स्कॉडा वाला फील ले सकते हैं। इसका स्टीयरिंग बहुत ही प्यारा है। स्टीयरिंग पे आप मुंह उसमें चलाते हैं तो आपको एक अच्छी अप मार्केट फीलिंग लगती है। 2 स्पोक स्टीयरिंग व्हील है इसका, जो कि ये स्टीयरिंग व्हील सबसे पहले स्कॉडा सुपर्ब और स्कॉडा कॉर्डिएक में आया करता था। वही सेम स्टीयरिंग जो है इन्होंने कुशाक में भी इम्प्लीमेंट किया है, जो कि एक बहुत ही अच्छा टच मुझे लगता है। ये गाड़ी को एक रिच फील देता है। बहुत सारी जगह आपको पियानो जो टच मिलते हैं, पियानो ब्लैक फिनिश के टच मिलते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर जो जस्ट आपको यहाँ पर कार्बन फाइबर आपको टच मिलता है टॉप मॉडल के अंदर, और बहुत ही सारे छोटे छोटे टचेस तो स्कॉडा ने दे रखे हैं, जो कि स्कॉडा कहती है कि ये क्लेवर फीचर्स जो स्कॉडा के हैं वो बहुत ही अच्छे हैं। अभी आपको जो कंसोल देखने को मिल रहा है वो एनालॉग है, बट जो नई गाड़ियों में आ रहा है वो एक वर्चुअल कॉकपिट, जिस तरह आपको स्कॉडा, स्लाविया और फोक्सवैगन की गाड़ियों में देखने को मिलता है, वो सेम कंसोल आ रहा है। हाँ, हालांकि इन्होंने टच स्क्रीन थोड़ा छोटा कर दिया है, 8 इंच कर दिया है, बट वो भी बहुत ही अच्छा नाइस टच स्क्रीन है। आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा कि नई वाली जो कुशाक है उसमें क्या क्या चेंजेस आए हैं। बाकी अगर अभी इस गाड़ी की बात करते हैं तो सारी चीज़ें बहुत ओके, इवन आफ्टर 17,000 किलोमीटर। और जो भी चेंजेस इसमें गाड़ी ने, कंपनी ने अंडर वारंटी किए थे, जैसे जो एक बिडिंग इसकी चेंज हुई है, इस गाड़ी के अंदर EPC इशू था, वो जो इसकी फ्यूल पंप यूनिट रिप्लेस हुई है, तो वैसे अभी तक कोई भी किसी भी तरह के इश्यूज मुझे अभी गाड़ी को चलाने पे महसूस नहीं हो रहे हैं। और बेहतर जानकारी के लिए आप अपने नीयरेस्ट स्कॉडा शोरूम जा सकते हैं। और ये गाड़ी जो है मुझे फतेहपुरिया स्कॉडा ने प्रोवाइड करी है, ये उनकी एक टेस्ट ड्राइव व्हीकल है। तो सबसे पहले थैंक्स टू फतेहपुरिया स्कॉडा कि उन्होंने मुझे ये व्हीकल प्रोवाइड किया है। तो मैंने उसको बहुत ही अच्छी तरीके से टेस्ट किया है और मुझे अभी तक गाड़ी में किसी भी तरह की कोई खास या मेजर इशू देखने को नहीं मिला। इवन मुझे माइनर इशू भी देखने को इस गाड़ी में नहीं मिला है। तो अभी तक के लिए गाड़ी बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो चलिए हम वीडियो को ख़त्म करते हैं और जानते हैं कि क्या आपको ये गाड़ी अभी भी लेनी चाहिए। 17,000 किलोमीटर के बाद में मेरे क्या रिव्यूज़ है मैं आपको बताने वाला हूँ। मेरी तरफ से गाड़ी बहुत ही ओके है। 4 आउट ऑफ 5 स्टार में इसको रेटिंग दूंगा। इसके इंजन में, इसकी हैंडलिंग में, इसके परफॉर्मेंस में, इसकी क्वालिटी में। क्वालिटी डिसेंट है, आपको लॉन्ग टर्म में ऐसी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी कि इसमें कोई अभी भी किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितने भी इश्यूज़ थे वो कंपनी ने सॉल्व कर दिए हैं, चाहे वो EPC इश्यूज़ हो, चाहे वो बिडिंग नॉइस हो, या और भी किसी तरह के कोई इश्यूज़ आए थे कुछ वो सॉल्व कर दिए हैं। जो गाड़ियाँ 2022 से आ रही है वो एकदम परफेक्ट गाड़ी आ रही है, उनमें अभी तक किसी भी कस्टमर ने कोई कंप्लेन नहीं करी है, चाहे वो AC को लेके हो या फिर चाहे वो किसी भी और दूसरे नॉइस को लेके हो। गाड़ी एक बहुत ही अच्छे परफॉर्म कर रही है, कस्टमर काफ़ी सेटिस्फाइड है। इवन मैं खुद सेटिस्फाइड हूँ उस गाड़ी को चलाने के बाद में। मैंने ऑलमोस्ट इस गाड़ी को इस वीडियो से पहले 100 किलोमीटर ड्राइव किया है, उसके बाद में अपना ये रिव्यू दे रहा हूँ आपको। तो मेरी तरफ से 100% ओके है। अगर आप एक कॉम्पैक्ट SUV का प्लान कर रहे हैं तो स्टिल आप कुशाक आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप कोई भी कंपटीशन देख रहे हैं तो आप उनमें कंपैरिजन कर सकते हैं। अगर आप स्पेशली 1.5 वाला इंजन ले रहे हैं तो इसका कोई भी मुकाबला नहीं है। ये सबसे बेस्ट इन क्लास आपको पावर देता है। माइलेज फिगर्स इसके बहुत सॉलिड हैं, इसके पावर फिगर्स बहुत ही अच्छे हैं। तो मेरी तरफ से यस, इट्स अ बिग यस। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। और आप चाहते हैं कि मैं और भी अच्छे इसी तरह के वीडियोस और यूनिक वीडियोस लाता रहूँ आपके लिए, जिससे कि आपको अपने कार बाइंग में और हेल्प मिले। तो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और तब तक के लिए पुलकित साइनिंग ऑफ, बाय बाय।